जैसे हम किससे बात करते हैं तो रिकॉर्डिंग बोल जाती है। इसे बंद करने का आपको तरीका बताएंगे तो बोल लेंगे। हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मतलब किसी से भी हम कॉल पर बात करते हैं, हमारा कॉल रिकॉर्डिंग करने का मन करता है, तो मतलब उस पर कॉल रिकॉर्डिंग पे आप उसको मालूम पड़ जाता है, जिसके मतलब आप बात करते हैं उसको मालूम पड़ जाता है कि आपने कॉल रिकॉर्डिंग चालू कर दी है। इसलिए हमने आपको ये तरीका बताया है कि उसको भी मालूम नहीं पड़े और कॉल रिकॉर्डिंग भी हो जाए। इसलिए वीडियो एंड तक देखना, आपके बहुत काम आने वाली है वीडियो बिल्कुल भी स्किप मत करना भाई, पूरी देखना। बस आपको एक ऐप से डाउनलोड करना है, ज़्यादा नहीं बड़ा है। आप प्ले स्टोर पर जाइएगा और यहाँ पर आपको टाइप करना है TTS। ये ऐप्स आ जाएगा LEXX, इस पर क्लिक करना है। मेरा पहले से ही डाउनलोड है, आप भी डाउनलोड कर लेना, ठीक है। उसके बाद आपको कॉलिंग के ऐप्स पर क्लिक करके रखना है, ऐप इन्फो पर क्लिक करना है। आपको स्टोरेज प्रोजेक्शन पर क्लिक करना है, इस पर और डाटा क्लियर कर लेना है। सारा डाटा क्लियर कर आपको बाहर चले जाना है और इस ऐप्स के जो ऐप्स है आपको इस ऐप्स के अंदर जाना है और TTS LEXX इस पर क्लिक कर लेना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको बाहर चले जाना है। आपको अपना फ़ोन स्टार्ट कर लेना है, स्विच ऑफ करके दोबारा उठा लेना है। ये देखो बिल्कुल बोलना बंद हो जाएगा, जो बोलती है स्टॉप रिकॉर्ड बिल्कुल। भाइयों मैंने वीडियो एंड तक बता दी है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे प्लीज़ यार लाइक एंड चैनल सब्सक्राइब करना और बताना वीडियो कैसी लगी कमेंट करके।